सो फ्रेंड्स, सुबह जो मैं दिखाया था बेयरिंग प्रॉब्लम करके, मेरे जो पंखे और इसके बेयरिंग ख़राब है करके, बेयरिंग तो ख़राब नहीं है, सुबह आप लोगों को दिखाया था। ये जो बेयरिंग होल्डर है ये नीचे वाली है और ये ऊपर वाली है। तो ये जो दो बेयरिंग है ये ख़राब तो है नहीं, ये सही है, लेकिन ये अंदर ही अंदर यहाँ घूमने लगा। तो मैं अभी वो जो ये बेयरिंग तो मैं नया डाला था, मैं अभी इन्हीं को ठीक से क्लीन कर लिया और इनको अभी ग्रीस करते हैं। ग्रीस करने के बाद इनको इसमें फ़िट करते हैं। फिट करने से पहले इनको थोड़ा ठोक पीट के इनको थोड़ा कम करते हैं, इनका डायमीटर। फिर मैं आपको ग्रीस लगा के इसको ठोक के दिखाता हूँ। कुछ सामान रखा हूँ यहाँ पे रखा हूँ ये सामान। इससे ये सब घरेलू